जैसे कि फ्रेंड देख रहे हो लॉक की हुई है, तो अब ये लॉक की लगी हुई है, तो आप देख सकते हैं आप इधर से ऐसे जैसा नहीं हो सकती हैं। इसलिए क्या करना होगा हमको, इसको है ना अपने पेज के हिसाब से इधर और इधर खोलना पड़ेगा। फिर आप देख रहे हो ये देखो इधर भी जा रही है और इधर भी जा रही है, आप देख रहे हो, ध्यान से देखो। इसको है ना फिर लॉक करने के लिए इसको इधर से ऐसे और इधर से ऐसे लाना पड़ता है। फिर अनलॉक करने के लिए वापस ऐसे और इसको ऐसे।